22 अगस्त को मक्का में इतना खतरनाक तूफान आया कि बैरियर उड़ने लगे, लोग गिरने लगे और आसमान बिजली से कड़कने लगा। यहाँ तक कि मक्का के क्लॉक टावर पर एक दो दफा बिजली भी गिरी। इतना खौफनाक मंजर था कि लोग रो रो कर अल्लाह से दुआ करने लगे, या अल्लाह रहम, या अल्लाह रहम। वहाँ के लोगों ने कहा कि हमने अपनी ज़िंदगी में मक्का में इतना ख़तरनाक तूफ़ान नहीं देखा। बारिश भी हुई और कई जगह पानी भर गया। आप खुद वहाँ का मंजर इस वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों, हदीस में जिक्र मिलता है कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि क़यामत के करीब ज़लज़ले और तूफ़ान आम हो जाएंगे। ये निशानी है अल्लाह की तरफ से कि आगाह हो जाओ और गुनाहों से तौबा कर लो, वरना जिस तरह मौसम बदलने में देर नहीं लगती, वैसे ही क़यामत आने में भी देर नहीं लगेगी।